दिल्ली से सोमनाथ स्वाभिमान यात्रा के तहत 1300 श्रद्धालुओं को लेकर विशेष ट्रेन रवाना हुई। जी आपको बता दें 3 दिनों तक श्रद्धालु ज्योतिर्लिंग के दर्शन करेंगे। साथ ही यात्रा के लिए रहने, खाने और अन्य सुविधाओं की विशेष व्यवस्था की गई है। देखिए इस मामले में हमारे संवाददाता की खास रिपोर्ट।